गाइस अभी देखो ये है, मैंने इसको अच्छी जगह पर रख दिया, पक्की जगह पे। और यहाँ पे देखो इसको, अभी ये बहुत ज़्यादा छोटी है, बहुत ही ज़्यादा। और इसकी पतलें कहाँ इसकी मम्मी है, अभी तो ये बहुत छोटी है। अगर आप लोग देखोगे, हाथ छुओगे ना, बहुत हल्की। ओह सॉरी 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 सॉरी, रुको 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 रुको, रुक जाओ रुक जाओ रुक। तो गाइस चलते हैं, इसको कुछ देखते हैं, पहले इसको पानी पिलाते हैं, उसके बाद इसका घर वर बनाते हैं, फिर इसकी मम्मी को भी ढूंढेंगे हम लोग। तो आप लोग इसके लिए लाइक कर दो प्लीज़।